अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल मोइज़ और आप देख रहे हैं मोइज़ इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशंस। तो आज मेरे पास ना एक ऑडियोनिक का महफिल बॉक्स ठीक होने आया है और कस्टमर बता रहा है कि ये ना किसी किसी टाइम तो बिल्कुल ठीक चलता रहता है, लेकिन ना क्योंकि ये वॉल्यूम बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं तो ये कभी कभी आवाज़ में शिकायत आती है। मतलब किसी टाइम आवाज़ ठीक हो जाती है इनको हिलाने पर, किसी टाइम आवाज़ मसला करने लग पड़ती है। तो उनका ना ये स्कूल में लगा हुआ है, महफिल टाइम या किसी असम्बली टाइम यूज़ करते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा मसला कर रहा है। तो इसके ये तीनों वॉल्यूम जेन्युइन लगे हुए हैं। अब इसे खोल के चेक करते हैं कि क्या इसके जेन्युइन वॉल्यूम मिल सकते हैं या नहीं, या फिर इसका कोई सलूशन करना पड़ेगा। तो इसे मैंने प्रॉपर इसको खोल लिया है। ये इसका सर्किट है, देखिए इसका मैंने पहले ऑलरेडी एक वॉल्यूम चेंज किया हुआ था, इससे 6 महीने पहले। मतलब इसे एक अल्ट्रेशन करके ना मैंने अलहदा वायरिंग के ज़रिए एक अलहदा लगाया हुआ था। तो आई थिंक अब दूसरे भी ख़राब हो गए हैं, उसका भी कुछ करना पड़ेगा। तो इसे निकालते हैं जी। तो ये देखेंगे 3 वॉल्यूम है जो कि इसको हम अब लगाने जा रहे हैं, क्योंकि यही मार्केट से मिलते हैं, दूसरे ओरिजिनल तो मिलते नहीं हैं। तो इस दोनों पॉइंट्स को हम शॉर्ट करके ना इसके साथ अटैच करेंगे, ये दोनों निकाल लेंगे और जिस तरह ये तीनों वायरों के साथ लगा हुआ है ना, इसी तरह इसको तीनों वायरों के साथ अटैच कर देंगे। तो ये देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी एक लगाया हुआ है 3 वायरें करके। अब ये दोनों निकालते हैं, यहाँ पर भी ये दूसरे इंस्टॉल। मैंने इनको ना देखें, ये जो स्टीरियो वॉल्यूम था ना, इसे मैंने इनके दोनों पॉइंट जोड़ के ना इसे मोनो बना लिया है। अच्छा, दोनों पॉइंट जोड़ने से क्या होता है कि इसकी ज़रा ना ताकत ज़रा बढ़ जाती है, ठीक है ना। और ये एक सिंगल वाला था। अब इसकी मैंने 3 तारें निकाल ली हैं, 3 तारें इधर निकाली हैं और 3 तारें इधर निकाली हैं। अब यहाँ पर वॉल्यूम लगाऊंगा तीनों। अच्छा ना, मैंने इन तीनों वॉल्यूम्स को नट के ज़रिए ना फिट कर दिया है जहाँ पर ये अपना इसके पहले वॉल्यूम लगे हुए थे। और इसकी वायरिंग देख सकते हैं। अब मैं सर्किट को पीछे से बंद कर दूंगा, दूसरे वॉल्यूम भी फिट करके, और फिर इसे चेक करते हैं और आपको दिखाते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, ताकि इलेक्ट्रॉनिक्स की टिप्स एंड ट्रिक्स आप तक पहुंचती रहें। अच्छा, तो ना हमने ये तीनों वॉल्यूम लगा दिए हैं, एक ये और एक ये। इसकी ना बड़ी मुश्किल से फिटिंग हुई है, क्योंकि वायर्स आ गई थी तो बहुत ना रफली फिटिंग हुई है, लेकिन हमने कर दिया है। इसका एक पेज नहीं लगाया क्योंकि वो ना सही फिटिंग नहीं थी आ रही, तो 3 लगा दिए हैं। तो अब इसे चेक करते हैं, ठीक है ना, आपको चेक करवाते हैं इसको लगाकर। Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully. अब ये तीनों वॉल्यूम नए लगे। देखिए मेन वॉल्यूम है, ये बिल्कुल बंद हो रहा है, ये ट्रिपल है और ये बेस है, ठीक है ना। तो इस तरह आप अपने घर पर रह कर ही अपने ये तीनों वॉल्यूम्स को चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना।